हेलो मूसा। हाय। हाउ आर यू? आई फाइन। आज बताओ, आज जो बना रहे हो? मैं तोता हरे रंग का मैं दिखता, चोंच मेरी लाल कलर की, मिट्ठू मिट्ठू मैं करता, मिट्ठू मिट्ठू। वाह, माशाल्लाह जी, तालियां। तो दोस्तों, आज ये मूसा बना रहा है पी फॉर पैरट भी मूसा इसको बोलते हैं। ये प्यारा सा मिट्ठू। तो चलो जल्दी से हम बनाते हैं इसे। तो मूसा, सबसे पहले तुमने बनानी है जुबान। तो जुबान हम ऑरेंज बना देते हैं। पिंक पिंक। होती तो वो भी है, पर हम वो थोड़ा लाइट सा शेड है ना हमारे पास। हाँ, यही जुबान है मूसा। वो थोड़ा लाइट शेड है, तो हम इस वजह से ऑरेंज बना देते हैं। मूसा, थोड़ा ब्राइट सा भरो। हाँ। डार्क। अब हमें रेड चाहिए। अब ये सारी चोंच रेड होने वाली है यहाँ तक। जी। और हम साथ ही साथ मम्मा से ये पोइम भी सुनते हैं। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठो मिठो मैं करता, मिठो मिठो। मैं तोता नीले गगन में हूँ उड़ता, फल सब्जियाँ दाना खाता, मिठो मिठो मैं करता, मिठो मिठो। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। ये नीचे वाली भी, ये वाली भी, ये भी चोंच है। मैं तोता फल सब्जियां खाता। ऐसा कैसे था, मुझे खुद भूल गई। मैं तोता हाँ, नीले गगन में गगन हूँ उड़ता, फल सब्जियां दाना खाता, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। मैं तोता कलाकार भी। अच्छा मूसा, अभी आपने रेड छोड़ना नहीं है। ये जो ये वाली लाइन है ना, ये भी पूरी रेड बनानी है। मैं तोता कलाकार भी मैं होता, करता हूँ मैं सबकी नकल, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। हमें मैं ब्लू दे दो। तोता। अच्छा मूसा, ये जो बीच में सेंटर वाला है ना, ये ब्लू बनाना है, सिर्फ ये छोटू सा। अब ये जो बाहर वाला है ना, सिर्फ ये वाला ये बनाना है ये नहीं येलो। बनाना है, नहीं, वो ब्लू बनाना है, सबसे लास्ट वाला। वो लाइट ब्लू बनाना है। नहीं, वो ये दूसरा जो ही ब्लू छोटा बनाना है। सर्कल वो वाला। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। चलो अब बाहर वाला फिर ब्लू बनाओ, जो सबसे बड़ा है, ये वाला। लाइट डार्क ग्रीन। सारा डार्क ग्रीन होगा। हाँ, पर लाइट बना दें। हाँ, लाइट पर। लाइट ही होता है। चलो फेस मूसा। इसका ये बना दो ना, जो इसका इधर ये डार्क ग्रीन है। कौन सा कलर है? डार्क ग्रीन। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। मैं तोता कलाकार भी मैं होता, करता हूँ मैं सबकी नकल, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। आराम से। सनु, पारा पारा। चलो अब हम पहले पार बना लें। नो, ये लाइट ग्रीन। चलो पार बनाओ। ये बहुत ही लाइट आ रहा है।
थोड़ा डार्क करके करो। मैं बताऊं? ऐसे तो हो जाएगा। नहीं टूटता। हाँ आप पारा आ रहा है। उसे आप हाथ हटा दो। आप पोइम सुनाओ। मैं तोता हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। मैं तोता नीले गगन में हूँ उड़ता, फल सब्जियाँ दाना खाता, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। मैं तोता कलाकार भी मैं होता, करता हूँ मैं सबकी नकल, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। हरे रंग का हूँ दिखता, चोंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता, मिठू मिठू। वाह। तो दोस्तों वीडियो हमारी पब्लिश होती है दोपहर 2 बजे और आज मूसा ने बनाया है मैं तोता हरे रंग का मैं दिखता, चूंच मेरी लाल रंग की, मिठू मिठू मैं करता। P for parrot. तो दोस्तों आज मूसा ने बहुत ही ज़्यादा प्यारा मिठू बनाया है जिसपे बहुत ही फेमस नर्सरी राइम्स भी बनी हुई है। मिठू मिठू मैं तोता मैं तोता। तो चलो मूसा बाय बाय बोलो। बाय बाय टाटा सी यू अल्लाह हाफिज। बाय बाय टाटा सी यू अल्लाह हाफिज़। हम आप सबसे बहुत जल्द मिलते हैं नई वीडियो में।